दोस्तों, आपको पता है महिला कितनी परेशानी झेलती है, फिर भी कभी अपनी परेशानी कभी किसी को दर्शाती नहीं। महिला के जितनी हिम्मत किसी के पास नहीं। 2 दिन पहले मुझे कचरा बीनने वाली महिला मिली। उसके साथ 3 बच्चे भी थे। मैंने उससे कहा, इन बच्चों को तो घर पर छोड़ दिया करो। उसने जवाब दिया, घर पर मर्द है, वह दारू पीता है, उसका भरोसा नहीं। मेरे बच्चों को घर पर अकेले छोड़कर कहीं चले जाए तो मुझे जाते जाते शाम हो जाती है। कसम से दोस्तों, मेरी आंखें भर आई। मेरे भाइयों, जब एक महिला इतनी परेशानी झेलती है, आप उसका साथ क्यों नहीं देते? भाइयों, आप उसका साथ दिया करो। आप उनकी ताकत बनो ताकि वह कमज़ोर ना पड़े। अगर आप ऐसे करेंगे तो देखना आपकी ज़िंदगी खुशियों से भर जाएगी। धन्यवाद, आपका शुभचिंतक। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करिएगा ताकि मैं आपके लिए ऐसे और वीडियो बना पाऊँ। प्लीज़ मेरे भाइयों, महिलाओं की कदर करिए। ठीक, ज़्यादा समय आपका बर्बाद नहीं करते हुए यहीं विराम देती हूँ। धन्यवाद।